नमस्ते, मैं हूँ आपकी औसम अम्मा। आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ घरेलू नुस्खे और कुछ तजुर्बे जो आपकी मदरहुड की जर्नी को कुछ सरल बनाएंगे। आज का नुस्खा बच्चों की सर्दी जुकाम के बारे में है। आप 2-3 लहसुन की कलियाँ पीसकर और 1 चुटकी अजवाइन को सरसों के तेल में पका लें। फिर उसे ठंडा होने पर बच्चे की छाती और पीठ पर लगाएं। सोने से पहले या सोने के बाद लगाएं। अगर बच्चा बहुत छोटा हो तो उसके पैर के तलवों पर भी लगाएं। ध्यान रहे कि कोई उसको एलर्जी ना हो, तो ही होम रेमेडी कारगर होगी। इस अद्भुत नुस्खे को आजमा कर देखें और अपने बच्चों को स्वस्थ और सुरक्षित रखें।